बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उसामा ऑटोमोबाइल वर्कशॉप कराची से आप सब भाइयों को खुशामदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, हम भी ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज आपके साथ सुजुकी लियाना की एक और वीडियो के साथ हाजिर है। अच्छा जी, गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह ये आप देख रहे हैं 2010 का मॉडल है। आज 12 साल बीत चुके हैं इस बात को। तो ये गाड़ी हमारे ही हाथ की ऑटो है, ठीक है, ऑन द रोड है, बगैर किसी प्रॉब्लम के। अब कस्टमर ने सर्विस करवाई थी, सर्विस करवाने के बाद अपनी गाड़ी को खड़ा कर दिया था। खड़ा करने के बाद यूज़ नहीं किया तो गाड़ी काफ़ी टाइम से खड़ी हुई थी। अच्छा, जब स्टार्ट की तो उसके अंदर गाड़ी के अंदर ना मिसिंग आ रही थी, झटके आ रहे थे। कस्टमर ने मुझे कॉल की तो मैंने बताया आप ठीक है, गाड़ी बहुत लेकर आए, मैं चेक कर रहा हूँ। अच्छा, चेक किया, सर्विस करवाई तो ये 2 नंबर के प्लग में जो है पानी भर गया था, जिसकी वजह से ये देखें जी, ये आपका स्पार्क प्लग शॉर्ट हो गया था। स्पार्क ये आप ये समझे 2 सिलेंडर काम नहीं कर रहे थे। प्लग देखें बिल्कुल ब्लैक हो गया। ये गाड़ी पेट्रोल भी ले रही है, गाड़ी मिसिंग कर रही है, गाड़ी झटके मार रही है। बाकी 3 प्लग बिल्कुल ठीक है इसके। ये देखें, मैं आपको दिखा दूँ 3 प्लग। ये देखें तीनों सिलेंडर काम कर रहे हैं, बिल्कुल प्लग बिल्कुल वाइट है इसके। चौथा सिलेंडर काम नहीं कर रहा। ये देखें, इसकी कॉइल भी ख़राब हो गई। ये कॉइल कहाँ है इसकी, ये रेसी, ये कॉइल, ये देखें जी, ये स्टार्ट हो गया इसके बाद। अब हम फाइनली क्या कर रहे हैं, ये इसका स्पार्क प्लग चेंज कर देंगे, ठीक है जी। NGKR BKR 6E11 और ये इसकी इग्निशन कॉइल भी चेंज कर देंगे। गाड़ी हमारी डन हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। अभी स्टार्ट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। सुजुकी लियाना RXi 2010 मॉडल ओरिजिनल इंजन के साथ है जी, ठीक है जी। ये आप देख उसामा ऑटोमोबाइल वर्कशॉप कराची से आप देख रहे हैं सुजुकी लियाना मिसिंग प्रॉब्लम फाइनली डन। उसामा ऑटोमोबाइल वर्कशॉप कराची से आपको इंशाल्लाह ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।